अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़ासमी यूनानी दवाखाना के यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से वेलकम है, खुश आमदीद है। और मेरे दोस्तों, आज मैं आपके सामने खांसी के मुतालिक खांसी की बीमारी लेकर के हाज़िर हुआ हूँ, उसका सॉल्यूशन लेकर के हाज़िर हुआ हूँ, उस बीमारी की दवा लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। मेरे दोस्तों, खांसी एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी परेशानी है जो इंसान को मजबूर ही नहीं लाचार बना देती है। खांसी से बहुत सारी बीमारियों में इजाफ़ा हो जाता है और खांसी एक ऐसी बीमारी है जिससे इंसानों को बहुत बुरी तरीके से जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मेरे दोस्तों, मैं दवाई के बारे में आपको जानकारी दूं और दवाई के बारे में बताऊं और ऐसी दवाई के बारे में बताऊं जिससे कोई आपको नुकसानात ना हो, किसी भी तरीके से आपको जो है उस दवाई से नुकसानात ना हो बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा हो। यूनानी मेडिसिन में से एक बेहतरीन दवाई आपके सामने लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, गुजारिश करना चाहूँगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं और हमारे यूट्यूब चैनल को जो है पहली बार देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मेरे दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए, मैं आपको दवाई के बारे में बता देता हूँ। मेरे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ एक इंडी कफ़ के बारे में। इनका नाम है इंडी कफ़, इस दवाई का नाम है इंडी कफ़। ये बहुत बेहतरीन दवा है, बहुत अच्छी दवा है मेरे दोस्तों। अगर इसको आप कंटिन्यू इस्तेमाल करते हैं, चाहे कितने भी पुराने से पुराने जो है आपका बलगम की शिकायत हो, खांसी की शिकायत हो, ये दवाई आपको जो है ख़त्म कर देती है, दूर कर देती है। इनका नाम है इंडी कफ़। मेरे दोस्तों, अगर इसकी हम MRP की बात करते हैं तो इसकी MRP सिर्फ 65 रुपीज़ है, 65 रुपये की ये दवाई है मेरे दोस्तों। बहुत अच्छी दवा है कफ़ के लिए और ख़ास तौर से खांसी के लिए। दूसरी दवाई की हम बात करें मेरे दोस्तों, ये है शरबत ज़ुकाम ख़ास। ये खांसी के लिए और नज़ले के लिए भी और खांसी के लिए भी बहुत अच्छी और बहुत बेहतरीन दवा है मेरे दोस्तों। बहुत अच्छी दवा है, इसको भी आप इस्तेमाल करें। हिमालय कंपनी इसको ईजाद करती है। बहुत अच्छी दवा है, 110 रुपये की इसकी MRP है और इतनी अच्छी दवा है मेरे दोस्तों, इतनी लाजवाब दवा है कि आपके सेहत को तंदुरुस्त करके बहुत अच्छा फ़ील और महसूस कराता है, खांसी जड़ से ख़त्म करता है। चलते हैं अगले वीडियोज़ का करें इंतज़ार। चलने की हमें इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।